देख रहे हैं सच दर्शन। दिल्ली के नागलोई नजफगढ़ रोड पर बीती रात से ही अंडरग्राउंड जा रही जल बोर्ड की पानी की पाइपलाइन फटने से जहां एक तरफ हजारों गैलन पीने का पानी सड़क और नालों में बह गया, वहीं सूचना पाकर मौके पर पहुंचे जल बोर्ड की टीम ने नजफगढ़ से नागलोई की तरफ जा रही रोड को ब्लॉक कर दिया, जिसके चलते दोनों तरफ का ट्रैफिक एक ही रोड पर डाइवर्ट कर दिया गया। ऐसे में इस रोड पर लगभग 1 किलोमीटर का भीषण ट्रैफिक जाम लग गया, जहां इस रोड पर गाड़ियां रेंगने को मजबूर हो गई और लोग घंटों तक जाम में फंसे रहे। वहीं सुबह से ही इस रोड से गुजरने वालों को घंटों के ट्रैफिक जाम का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि जिस तरह से जल बोर्ड द्वारा जेसीबी लगाकर सड़क को खोदकर पानी की पाइपलाइन ठीक करने का काम किया जा रहा है, उससे यही अंदाजा लगाया जा रहा है कि आने वाले 2 से 3 दिनों तक इसी तरह से रिपेयरिंग का काम किया जाएगा, जिससे आज ही नहीं बल्कि आने वाले 2 से 3 दिनों में भी इसी तरह से राहगीरों को ट्रैफिक जाम का सामना करना पड़ेगा। फिलहाल नागलोई से नजफगढ़ रोड पर आने जाने वाला ट्रैफिक बुरी तरह से प्रभावित है और लोगों को घंटों तक ट्रैफिक जाम का सामना करना पड़ रहा है, जिससे लोग परेशान हो रहे हैं। ये रात से टूटी है, सब पानी बह गया, मीठा पानी आई है और लाइन एक तरफ चल रही है। और ये सुबह आए थे 8 बजे, रात से बह रहा था, सुबह जाम लगा पड़ा है, 2-3 घंटे हो गए। अगर आपको सच दर्शन का यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इसके नीचे दिए हुए लाइक बटन को दबाएं और इसे अपने दोस्तों में शेयर भी करें। साथ ही लाल कलर से लिखे हुए सब्सक्राइब को दबाकर हमारे चैनल के सदस्य बनें और नीचे दिए हुए एक बेल को भी दबाएं, जिससे आने वाली हर एक वीडियो आप तक पहुंचती रहे। वहीं अगर आपका इस वीडियो के लिए कोई सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। हालांकि यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।